الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين برادران ملت معزز سامعین اور ملت اسلامیہ کے نوجوانوں، قرآن کریم کے 20ویں پارے کی آیت کریمہ ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے آخرت میں کامیابی کا ایک بہت بڑا نسخہ دیا ہے، نصیحت فرمائی ہے کہ اگر آخرت میں کامیابی چاہتے ہو تو دنیا میں رہتے ہوئے ایک صفت اختیار کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ صفت ہے عاجزی اور انکساری، تکبر اور غرور کی ضد۔ انسان اس دنیا میں رہتے ہوئے تکبر اور غرور کر کے آخرت میں کامیابی حاصل نہیں کر سکتا، اللہ کو راضی نہیں کر سکتا، جنت حاصل نہیں کر سکتا، اور اللہ کی وہ خوشحال، اللہ کی طرف سے وہ خوشحال اور ابدی زندگی جس کے لیے ہم سب یہاں تیاری کر رہے ہیں اس میں ہمیں ناکامی ہوگی۔ کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کے ساتھ بھی، خالق کے ساتھ بھی عاجزی کریں اور مخلوق کے ساتھ بھی عاجزی اور انکساری کا اظہار کریں۔ قرآن کریم کی یہ جو آیت جو میں نے ابھی پڑھی ہے، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے قارون کا قصہ بیان کیا ہے، اور ہم سب جانتے ہیں قارون اس دنیا کا ایک مغرور ترین انسان تھا، جسے اپنے مال پر، اپنے لشکر اور اپنے فوج اور اپنے لوگوں پر بڑا غرور اور ناز تھا، اور اس نے اللہ کے ساتھ علم بغاوت بلند کیا تھا، یعنی اس نے اللہ کی باتوں کو ماننے سے انکار کر دیا تھا، اور دنیا میں جتنی چیزیں اسے ملی ہیں اس کے سلسلے میں وہ یہ کہتا تھا، یہ سب کچھ میری محنت کی کمائی ہے، کسی کا اس میں دخل نہیں ہے، اور اللہ کو مانتا نہیں تھا۔ اس واقعے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس رکوع کے آخری کی آیت میں یہ ارشاد فرمایا، آخرت میں کامیابی، دنیا میں یہ لوگ ممکن ہے خوشحال زندگی گزار لیں، ویسے قارون کا حشر تو اسی دنیا میں ہم نے دیکھ لیا، زمین پھٹی اور زمین میں اسے دھسا دیا گیا اس کے کبر اور غرور کی وجہ سے۔ اللہ نے فرمایا آخرت میں تو یہ ناکام ہو گئی۔ کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ عاجزی اختیار کریں، تکبر اور غرور کو چھوڑیں۔ اللہ کو وہ بندہ بہت پسند ہے جو بندہ عاجزی کرتا ہے۔ مومن کی صفات میں سے ایک صفت یہ ہے کہ بندہ مومن عاجزی اختیار کرتا ہے۔ اللہ نے سورہ فرقان میں جو 18ویں پارے کے آخر سے شروع ہوتی ہے اور 19ویں پارے کے پاؤں پر ختم ہوتی ہے،
19वें पारे के पव पर यानी सूरह फुरकान के आखिरी रुकू में अल्लाह ने अपने पसंदीदा बंदों का जिक्र फरमाया है। वो बंदे जो मेरे महबूब हैं उनको कुरान करीम ने इबादुर रहमान के नाम से ताबीर किया, यानी रहमान के खास बंदे, वो बंदे जिनको अल्लाह ने पसंद किया है। उलाइका युजज़ौनल गुरफत बिमा सबरू وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا خَالِدِينَ فِيهَا حَسُنَتْ مُسْتَقَرًّا وَمُقَامًا। महबूब बंदों और पसंदीदा बंदों की सिफात बयान करने के बाद अल्लाह ने फरमाया ये वो बंदे हैं जिनको हमने जन्नत देने का वादा किया, उससे अच्छा ठिकाना और क्या है। उन सिफात में से आप सूरह फुरकान 19वें पारे में है, 18वें पारे से शुरू होती है और 19वें पारे के पौ पर ख़त्म होती है, आखिरी रुको पढ़कर देखिए, उसमें अल्लाह ने अपने महबूब बंदों का जिक्र फरमाया। वइबादुर रहमान, पहली सिफत क्या बयान फरमाई, नेक बंदे वो हैं, अल्लाह के पसंदीदा बंदे वो हैं, दुनिया में रहते हुए अल्लाह ने उन पसंदीदा बंदों का जिक्र फरमाया, फरमाया कि मेरे नेक बंदों में से एक बंदा वो है जो जमीन पर आजिजी के साथ चलता है। الذين يمشون على الارض هونا, आजिजी का मतलब निगाहें नीचे की हुई, सलाम में आगे बढ़कर सलाम करते हुए, लोगों से मुलाकात करते हुए खंदा पेशानी से मुस्कुराते हुए, लोगों के साथ मुआमला करते हुए हुस्ने मुआमला करते हुए, लोगों से पेश आते हुए हुस्ने अखलाक के साथ पेश आते हुए, लोगों के साथ लेन देन और तिजारत करते हुए अमानतदारी और दयानतदारी के साथ करते हुए, बात करते हैं तो सच्चाई और ईमानदारी के साथ, आजिजी और इंकिसारी का इजहार करते हैं। अल्लाह ने फरमाया ये बंदे मुझे पसंद हैं और मैं ऐसे लोगों से राजी हूं, अल्लाह की रजा इन लोगों के साथ है, अल्लाह की खुशनुदी इन लोगों के साथ है, अल्लाह ऐसे लोगों को पसंद फरमाते हैं जो अपने जो इस दुनिया में आजिजी इख्तियार करते हैं। रब के साथ भी आजिजी, बंदों के साथ भी आजिजी, खालिक के साथ भी आजिजी, मखलूक के साथ भी आजिजी। अल्लाह के साथ आजिजी क्या, अल्लाह के साथ आजिजी का मतलब यह है कि हम उसने जो कुछ भी कहा है बिला चुमो चरा माने। अल्लाह ने हमें इबादत का हुक्म दिया सरे तस्लीम खम, इबादत का वक्त आया बगैर किसी सुस्ती काहिनी और किसी बहाने के बगैर फौरन सरे तस्लीम खम, जकात का मौका आया देर नहीं, हज का मौका, हज फर्ज हो गया देर नहीं, नमाजों का वक्त आ गया किसी किस्म की सुस्ती और काहिनी नहीं, बल्कि इन इबादात के वक्त पर अदा करना और फिर जब अदा करें पूरे इखलास के साथ, लिल्लाहियत के साथ, आजिजी और इंकिसारी के साथ। नमाज आजिजी और इंकिसारी का आला मजहर है। आप देखते हैं बंदा चाहे कितना भी बड़ा ओहदेदार क्यों ना हो, बंदा कितना भी बड़ा क्यों ना हो, उसके इस दुनिया में कितने भी ओहदे क्यों ना हो, मगर जब वो मस्जिद को आता है उससे कहा गया कि आपके लिए कोई मुख्तस जगह नहीं है, आपके लिए कोई अलग जगह नहीं है, आप आगे बढ़ें, आपके सफ में आपको जहां जगह मिले वहां खड़े हों, मुमकिन है, मुमकिन है आपके साथ खड़े होने वाला एक गरीब इंसान होगा। है कहीं, है कहीं किसी मस्जिद में कि ये मालदारों की सफ है, ये गरीबों की सफ है, है कहीं कोई कि ये फुलां की जगह मुख्तस और फुलां की जगह मुख्तस है, नहीं, वो चाहे अमीरुल मोमिनीन हो, चाहे खलीफे वक्त हो, चाहे वक्त का बादशाह हो, चाहे बड़ा हो, बंदे से कहा गया रब के दरबार में आकर अपने सारे ओहदों को भूलकर, अपने सारे मरातिब को भूलकर, अपनी सारी बड़ाई को भूलकर, और अल्लाह ने जो वक्ती तौर पर आपको जो मौके दिए हैं उन सब को छोड़कर मस्जिद में आकर आजिजी का आला इजहार करो। नमाज हमारी आजिजी का आला इजहार है, जो
एक बंदा अपने रब के साथ करता है। अब आप नमाज देखिए, नमाज में हमारी हर अदा आजिजी का आला इजहार है। बंदा निगाहें झुकाकर खड़ा होता है, इधर उधर देखने से मना किया गया कि कहीं बेअदबी ना हो, कहीं ऐसा ना हो कि रब के दरबार में हम गुस्ताख तसव्वुर किए जाएं। निगाहें नीची, हाथ बंधे हुए, और फिर नमाज की एक एक सूरत, एक एक हर्फ और एक एक अदा में आजिजी का इजहार। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, क्या मतलब? अल्लाह मैं कुछ नहीं, अल्लाह मैं कुछ नहीं, आप ही बड़े हैं, आप ही की बड़ाई है, हम्दो सना आपके लिए, किबरियाई और बड़ाई आपके लिए, इज्जत शर्फ आपके लिए, ये जो कुछ मैं हूं ये आपके बाइस है, आपके फजल से, आपके करम से। अल्लाहु अकबर। शुरू हम क्या करते हैं? सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक इस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक। इस दुआ में क्या है? बंदे की आजिजी है और रब की बड़ाई है। फिर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सब रब की तारीफें, हम्दो सना, बुजुर्गी और तारीफ सिर्फ उसी की। फिर उसी सूरह फातिहा में हम अलल एलान ये कहते हैं, इय्याका नअबुद व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। मैं चाहे वक्त का बादशाह हूं, मैं चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना हो, मगर जरूरत मुझे तेरी ही है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, उनका तो एक दौर गुर्बत में, मुलाजमत में, गुलामी में और बहुत सारी मजबूरियों में गुजरा, और एक दौर वो था जब कायनात की, इस दुनिया की बहुत सारी चीजें उनके पास थी, ओहदा उनके पास था, इख्तदार उनके पास था, हुकूमत उनके पास थी, सब कुछ उनके पास था, मगर उस बंदे आजिज को अल्लाह के दरबार में झुकते हुए कैसे देखा दुनिया ने? उन्होंने कहा, फातिर अस्समावाति वल अर्ज अंत वलीयी फिद दुनिया वल आखिरा तवफ्फनी मुस्लिमा। अल्लाह मेरे पास आज बादशाहत है, मेरे पास इख्तदार है, मेरे पास हुकूमत है, अल्लाह इसका मतलब यह नहीं कि मैं अब बड़ा हो गया, नहीं, अल्लाह मैं बड़ा नहीं हुआ, अंत वली फिद दुनिया वल आखिरा, अंत वली, आप ही मेरे सरपरस्त हैं, आप ही मेरे बड़े हैं, मैं आप ही की बंदगी करूंगा। अल्लाह मुझे आज तूने दिया है, मेरी ख्वाहिश है मरते दम तक ये इज्जत, ये वकार, ये शरफ तो मुझे अता कर, मगर मुझे मरते दम तक तेरा बंदा बना कर रख, तेरा आजिज, तेरा तेरे दरबार में इंकिसारी करने वाला बंदा बना कर, तवफ्फनी मुस्लिमा वालहिकनी बिस्सालिहीन। एक बंदा मोमिन को चाहिए वो इबादात में रब के साथ आजिजी का, इंकिसारी का इजहार करे, और उसी का इजहार हम नमाजों में करते हैं, उसी का इजहार हम हर जगह पर करते हैं, और ये कहकर बताते हैं कि अल्लाह मैं कुछ नहीं हूं, आप ही हैं जो सब कुछ हैं। हम नमाज में क्या पढ़ते हैं? अल्लाह की हम सना, बुजुर्गी, और फिर हमारी हर अदा से आजिजी का इजहार होता है। रुकू, सजदा, तशहुद, सब में देखी आजिजी। बंदा अपनी आजिजी का इजहार करने के लिए घुटने टेकता है, बंदा अपनी आजिजी के इजहार के लिए नाक रगड़ता है, बंदा अपनी आजिजी के इजहार के लिए सर झुकाता है। नमाज में वो सब कुछ। बंदे मोमिन को ये कहा गया कि आजिजी और आजिजी का इजहार करें रब के साथ। आजिजी यही है कि हम इबादात और अहकामात इलाहिया हूबहू अदा करें, और फिर हर नमाज और हर इबादत में अल्लाह के लिए, उसकी रजा और खुशनुदी के लिए अमल करें। यही आजिजी। ये नहीं कि नमाज में हमें चार रकात नमाज पढ़ने का हुक्म दिया गया है तो हम पांच पढ़ेंगे, हम आठ पढ़ेंगे, हम अपने तौर पर मनमानी करेंगे, पहले सजदा करेंगे, बाद में रुकू करेंगे,
ये तो किब्र हुआ, ये तो गुरूर हुआ, ये तो मनमानी हुई। हम नमाज वही वैसे ही पढ़ेंगे जैसे पढ़ने का हुक्म दिया गया, और वैसे ही इबादत अदा करेंगे जैसे करने का हुक्म दिया गया। ये बंदगी का और आजिजी का आला इजहार है रब के साथ, बंदों के साथ, बंदों के साथ आजिजी और इंकिसारी। उनसे मिले अच्छे अच्छे अंदाज से मिले, सलाम करें, आगे बढ़कर सलाम करें। हम कभी कभी किसी को सलाम करने से पीछे रह जाते हैं, क्या सोचकर, मैं बड़ा हूं वो छोटा है, मैं क्यों सलाम करूं। कभी कभी हम अपनी कुर्सी पर बैठे रहते हैं, आने वाले के सिलसिले में हम सोचते हैं, हाँ अदब बतलाया गया है कि आने वाला सलाम करे, छोटा बड़े को सलाम करे, इनफिरादी आदमी इज्तिमा को सलाम करे, आदाब बतलाए गए हैं। उसके साथ साथ अखलाक ये बतलाए गए हैं कि आप इंतजार किए बगैर आगे बढ़कर आप सलाम कीजिए, लोगों के साथ हुस्ने मामले के साथ पेश आइए, लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आइए। बाज लोगों को देखा होगा हम सलाम भी करें वो मुंह फेर लेते हैं, या सर हिलाकर खामोश रह जाते हैं, या नहीं तो ऐसे ही आगे बढ़ जाते हैं। किब्र की अलामत है, आजिजी यह है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका सिर्फ ये नहीं है कि आदमी किसी को कुछ खिला दे, सदका ये नहीं है कि सिर्फ आदमी कुछ पैसे खर्च कर दे, किसी को पहना दे, बेहतरीन सदका ये भी है कि आदमी किसी से मुलाकात करे तो मुस्कुरा दे। आप किसी से मिले, हंस दीजिए, मुलाकात करते हुए मुस्कुरा दीजिए, आप अपने चेहरे से इजहार कीजिए कि मैं आपसे राजी हूं, मेरे दिल में आपके सिलसिले में कोई किब्र नहीं है, कोई गुरूर नहीं है। ये बंदे के साथ, बंदा जब अपनी आजिजी का इजहार करता मिलता है। हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम अपने बच्चों को बहुत सारी नसीहतें फरमाई। सूरह लुकमान पढ़िए, दूसरा रुकू, सूरह लुकमान का दूसरा रुकू। वलकद आतैना लुकमान अल-हिकमत अनिशकुर लिल्लाह। इस पूरे रुकू में हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों को नसीहत फरमाई है। उसमें अल्लाह की बंदगी करने का हुक्म दिया है, आखिरत की याद दहानी फरमाई है, नमाज की ताकीद फरमाई है, नेकी का हुक्म दिया है, बुराई से रुकने की आदत डालवाई है, बहुत सारी नसीहतें फरमाई हैं। उन नसीहतों में से एक नसीहत अपने बच्चों को ये भी करते हैं कि बेटा कभी ज़िंदगी में गुरूर मत करना, कभी तकब्बुर मत करना। वला तुसअर खद्दक लिन्नास वला तमशी फिल अर्ध मराहा, यानी किसी से मिले तो बहुत सारे लोग मुंह फेर लेते हैं, पेशानी पर बल लाते हैं, गुस्से का इजहार करते हैं। आप किसी से मिलिए वो पूछेंगे क्या बात है, ऐसे पूछेंगे जैसे सामने वाला कुछ कहना भी चाहे तो रुक जाएगा, क्या है कहो, क्या काम है बताओ, क्या काम है जल्दी बताकर जाओ, मुझे बहुत सारे काम है। नहीं, आप अपनी मसरूफियात के बावजूद ये नहीं कह सकते, बस मुस्कुराइए। वला तुसअर खद्दक लिन्नास, लोगों से अपने चेहरे को मत फेरिए, बेरुखी इख्तियार मत कीजिए। आप बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं, आपके दफ्तर में कोई आया है मिलने के लिए, अपनी मसरूफियात के बावजूद एक जुमला उनसे कह दीजिए, बैठें, थोड़ा इंतज़ार फरमा लें, मैं अभी आया, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हो मैं खिदमत के लिए हाजिर हूँ। एक छोटा जुमला, घंटों वो इंतज़ार करने के लिए तैयार रहेगा। वला तुसअर खद्दक लिन्नास वला तमशी फिल अर्ध मराहा, जमीन में अकड़ कर मत चलो, अकड़ कर मत चलो। ये आजिजी नहीं है, ये इंकिसारी नहीं है। आपके पास पैसा होगा, आपके पास इख्तदार होगा, आपके पास ओहदे होंगे, इन सारे ओहदों के बावजूद, इन सारे इख्तदारों इख्तदार के बावजूद आपको ज़मीन में ज़मीन पर रहकर चलना पड़ेगा। हज़रत लुकमान ने क्या कहा,
वला तमशी फिल अर्ज़ मराहा, बेटा यहाँ रहते हुए कभी किब्र और गुरूर मत करो। क्यों? तुम्हारे अंदर इतनी ताकत नहीं है, इतनी ताकत नहीं है कि तुम अपने किब्र और गुरूर से जो पैर पटक कर चलते हो उसके पटकने से जमीन फट जाए। नहीं, इन्नका लन तखरिकल अर्ज़, चाहे अपना पैर जमीन पर कितनी भी जोर से मार लो, ये जमीन फटने वाली नहीं है। फिर किस बात का गुरूर? वलन तबलुगल जिबाल तूला, क्या कहा? कहा अकड़ने से, अकड़ने से, सर उठा लेने से, गर्दन ऐंठ लेने से पहाड़ से ऊंचे नहीं हो जाओगे। इन्नका लन तखरिकल अर्ज़ वलन तबलुगल जिबाल तूला। हजरत लुकमान ने कहा इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ल मुख्तालिन फखूर, अल्लाह किसी किब्र और गुरूर करने वाले बंदे को पसंद नहीं फरमाते। बंदों के साथ आजिजी करें, आजिजी का इजहार करें, सलाम आगे बढ़कर करें, मिलें खुश अखलाकी के साथ मिलें। वइज़ा खातबहुमुल जाहिलून, मोमिनीन की सिफात में से एक सिफत यह है कि अगर कोई जबरदस्ती लड़ने के लिए भी आ गया आप उसे सलाम कर दिए, भाई मेरे अंदर लड़ने की हिम्मत नहीं है, भाई बराए करम मुझे माफ़ फरमाएं, या कहीं झगड़ा हो रहा हो कतरा कर निकलने की कोशिश करें। कोई जबरदस्ती झगड़ने के लिए आए बहस और मुबाहसा करने के बजाय उसे टालने की कोशिश करो। आजिजी और इंकिसारी अल्लाह को बहुत पसंद है, किब्र और गुरूर अल्लाह को नाराज करती है। अल्लाह जब नाराज होते हैं, अल्लाह जब नाराज होते हैं तो बारिश रोक लेते हैं। बारिश का रुकना अल्लाह की नाराजगी की एक अलामत है। जानते हैं हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम, बहुत सारी बुराइयां थी, एक बुराई ये भी थी कि वो जमीन में फसाद फैलाते थे, और फसाद वही करता है जिसके दिल में किब्र और गुरूर हो। वला तअसु फिल अर्ज़ मुफ़सिद, जमीन में फसाद मत फैलाओ। मगर नहीं, लोगों के साथ अच्छा मामला नहीं करते थे, उनके साथ तिजारत करो डंडी मारते थे, तोल में लेते थे ज्यादा लेते थे, देते थे कम देने की कोशिश करते थे, चोरी डाका फसाद कत्ल गारतगरी इनकी घुट्टी में पड़ी हुई थी। क्या किया अल्लाह ने? अल्लाह ने उन पर से बारिश रोक दी, कहत साली आ गई। अल्लाह की नाराजगी इस तरह भी, अल्लाह की नाराजगी का इस तरीके से भी इजहार होता है। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लोगों अगर किसी कौम से बारिश रुक जाए तो उसका मतलब यह है कि अल्लाह नाराज है, और अल्लाह को राजी करने के लिए जो अमल बतलाया गया वो नमाज इस्तिस्का। नमाज इस्तिस्का क्या है? बारिश की नमाज। वो नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में भी पढ़ सकते थे, वो नमाज लोगों से कहते कि नमाजें पढ़ लो, नहीं, बल्कि नमाज इस्तिस्का का हुक्म दिया, साथ में अमल आपका यह बतलाया कि सारे लोगों से कहा कि अब चलो घर से बाहर निकलो, बल्कि बस्ती से भी बाहर निकलो। और ये नहीं कहा कि जैसे ईद के लिए बस्ती से बाहर जाकर ईदगाह में नए कपड़े पहनकर हम नमाज पढ़ते हैं, वैसे नहीं, बल्कि अपने सादे लिबास में आओ और जाकर वहां जाकर रब के हुजूर आजिजी का इजहार करो, और ये कहो अपने घर से निकलकर ये जाहिर करो अल्लाह अगर पानी नहीं है, अल्लाह अगर बारिश न हुई तो हमारे घर बेकार हैं, हमारे घर का सोना चांदी बेकार है, हमारे घर का ऐशो आराम बेकार है, हमारे मवेशी हमारे जानवर हमारी खेत हमारे खलियान हमारी सारी ज़राअतें बेकार हैं, हमें कुछ नहीं है अल्लाह, पानी नहीं है तो कुछ नहीं। अल्लाह के दरबार में अपनी आजिजी का इजहार करते हैं,
और अल्लाह से कहते हैं, अल्लाह देख तो हमने घर छोड़ दिया, बस्ती छोड़ दी, ज़िराते छोड़ दी, अब हम वहां वही तभी जाएंगे जब आप पानी बरसाएंगे, पानी की एक बूंद ना हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रब से मांगने का हुक्म दिया और मांगने का तरीका यह बताया, अपनी आजिज़ी और इंकिसारी का आला इजहार करो। बंदे मोमिन को चाहिए कि वो आजिज़ी का इजहार करें। जब अल्लाह से आजिज़ी और इंकिसारी का इजहार करेंगे, अल्लाह राजी होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कितनी मरतबा नमाज इस्तिस्का पढ़ी गई और सहाबा कहते हैं, अभी दुआ ख़त्म करके हम घरों से, हम मस्जिद से बाहर, हम अपने नमाजगाह से बाहर निकल भी रहे थे, घरों को पहुंचने से पहले पहले हम बारिश में भीग गए। आजिज़ी का आला इजहार रब की रजा की सबसे बड़ी अलामत। इज्जत के लिए हम क्या क्या करते हैं? बहुत सारे लोग अच्छे कपड़े पहनकर ये बतलाते हैं कि मुझे इज्जत चाहिए, और अपना स्टेटस बतलाने के लिए बहुत सारे लोग गलत कामों पर भी उतर आते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों अगर इज्जत चाहते हो, एक रास्ता है तवाज़ु, आजिज़ी और इंकिसारी। आप बंदों के साथ अच्छा सुलूक करो, उनके साथ हुस्ने मुआमला करो, उनके साथ अच्छी गुफ्तगू करो, सलाम में पहल करो, अल्लाह खुद ब खुद आपको इज्जत दे। आपने किसी गरीब को सलाम कर दिया, क्या आपके सलाम से उस गरीब के दिल में जगह नहीं बनेगी? आपने किसी छोटे को सलाम कर दिया तो क्या उस छोटे के दिल में आपकी इज्जत नहीं बढ़ेगी? बढ़ेगी। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के सबसे बुलंदतरीन और सबसे बड़े इंसान थे, महबूब अंबिया, महबूब खुदा थे, वो इमामुल अंबिया थे, मगर आप अपने सारे ओहदों, अपनी सारी रिफातों और अपनी सारी बुलंदियों के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आजिज़ी और इंकिसारी का आला इजहार पेश किया दुनिया के सामने। आप जानते हैं, अहादीस पढ़कर देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलाम के आदाब में से अदब यह है कि छोटा आदमी बड़े को सलाम करे, छोटा बच्चा बड़े आदमियों को सलाम करे। मगर दुनिया ने देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखिए, दुनिया के सामने क्या मिसाल पेश की। आप बच्चों पर से गुजरते, बच्चे गली में खेलते होते, उन खेल रहे बच्चों पर से गुजरते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़कर सलाम किया करते थे। आजिज़ी का आला इजहार है। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन जो आगे चलकर बड़े हुए, जो चंद दिन पहले मदीने की गलियों में बच्चे बनकर खेल रहे थे, उनके दिलों में बात बैठ गई। हजरत जाबिर फरमाते हैं रज़ियल्लाहु ताला, आप अलैहि सलातु वस्सलाम बच्चों पर से गुजरते, आप अलैहि सलातु वस्सलाम कभी उनके सर पर हाथ रख देते, कभी आप प्यार से उनके गालों को छू लेते, शफक्कत और मेहरबानी का मुआमला फरमाते थे। क्या आपके झुकने से, क्या आपके आगे बढ़कर सलाम करने से आपका रुतबा घट गया? आपका मकाम और मर्तबा तो बुलंद हुआ। एक शौहर अपने घर में जब जाता है, वो ये समझता है मैं मर्द तभी हूं जब बीवी से काम लूं। शौहर बहैसियत शौहर यह समझता है बीवी को काबू में रखो, बीवी मेरी हर बात सुने, रात के अंधेरे में किसी भी वक्त बुलाऊं तो वो दौड़ कर आए। बहैसियत बाप वो ये समझता है मेरे सामने बच्चे आवाज ना उठाएं, बहैसियत बाप वो ये समझता है मैं बड़ा हूं। कुरान ने कहा हां आप बड़े हैं, अर्रिजाल कव्वामून अला निसा, यकीनन मर्द औरत पर भारी है, बड़ा है, शौहर का मकाम बुलंद है, मगर इसका यह मतलब नहीं कि आप उनके सामने किब्र करें, गुरूर करें, तकब्बुर करें, नहीं। खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिह,
आप में सबसे बेहतर वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा सुलूक करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने बेहतरीन शौहर थे। बाहर आपके काम नहीं थे, बहुत काम थे, आपकी मसरूफियात बहुत थी, दावती सरगर्मियां, आने वाले मेहमानों का इस्तकबाल, उनके इंतजामात, अस्हाबे सुफ़ा, दीगर बहुत सारे सहाबा सहाबियात के मसाइल और आलम इस्लाम के सारे हल के लिए आप ही थे, मगर उसके बावजूद आप वक्त निकाल कर घर तशरीफ ले जाते, घर में बैठते, घर वालों के साथ रहते। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा, आप घर में होते हैं तो क्या करते हैं? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब आप घर में होते हैं तो आपके दो काम होते हैं। एक काम यह होता है कि अगर हमारा काम ज्यादा है, बढ़कर है, तो हमारे कामों में हाथ बटाते थे, और आपका खुद कोई काम है वो काम आप खुद कर लेते थे। जूता टूट गया तस्मा आप खुद, जूता टूट गया आप खुद लगा लेते थे, घर के अपने काम आप खुद कर लेते थे, और घर वालों का काम अगर बड़ा हुआ है, बड़ा हुआ हो या ना हो, आप उन लोगों का साथ दिया करते थे। घर के मामलात में एक शौहर बहैसियत शौहर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी आजिजी और इंकिसारी का इजहार फरमाया। आपका दरवाजा हर वक्त खुला रहता था, आपके पास कोई भी आ सकता था। ये नहीं कि बड़े आदमी घर आएंगे, ओहदेदार घर आएंगे, कोई गरीब घर आ गया तो फिर हमारी इंसल्ट होगी, हमारा स्टेटस कम हो जाएगा, नहीं, बल्कि आपकी आजिजी और इंकिसारी का आला इजहार यह था कि आप मदीने की गलियों से गुजरते थे, कोई भी लौंडी, कोई भी बच्ची, चाहे वो किसी भी हैसियत खानदान की हो, वो अगर उसका कोई मसला हो तो आपके पास आती, आपका हाथ पकड़ती और लेकर उस जगह पर पहुंचती जहां उसकी मुश्किल है, और फिर उसका फैसला करने का हुक्म दरख्वास्त करती, और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी सारी मसरूफियात के बावजूद उस लौंडी के साथ जाते, उसका मसला हल करते और फिर वहां से तशरीफ लाते थे। है कोई आज ओहदेदार ऐसा? है कोई इक्तदार वाला ऐसा? है कोई बड़ा आदमी कोई ऐसा जिससे ये कहा जाए, जिसके सामने ये दरख्वास्त पेश की जाए कि मेरा मसला है, और वो उसी वक्त उसके हल के लिए तैयार हो जाए? वो लाख बहाने करेगा, वो लाख मसरूफियात के बहाने करेगा और उनको टालता रहेगा, और ये कोशिश करता रहेगा कि इसका काम बनाने में मेरा कितना फायदा होगा, इससे कितनी रिश्वत ली जा सकती है, इससे कितने पैसे लिए जा सकते हैं, कितनी मर्तबा इसके चप्पलें घिसाई जा सकती हैं, और कितना इसे मजबूर किया जा सकता है। अल्लाहु अकबर। हमारी आजिजी और हमारी इंकिसारी ऐसी हो कि हम अपने सारे इख्तदार और अपनी सारी वक्ती बड़ाई के बावजूद लोगों के साथ अच्छा मुआमला करें। एक जीत, एक फतह इंसान को बहुत आला मकाम पर पहुंचा देती है, और फिर उसकी जिंदगी का रुख बदल जाता है। कितने लोगों को हमने देखा होगा जो छोटे थे या मामूली थे, जरा सी कामयाबी, एक छोटी सी जीत या एक छोटी सी मकबूलियत, उसके चेहरे हाव भाव, उसका मिलन, उसकी बातचीत सब बदल जाते। अल्लाहु अकबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के मुकर्रमा से निकलकर जिस दिन मदीने मुनव्वरा पहुंचे, बल्कि मक्के मुकर्रमा से निकलने से पहले, जानते हैं हिजरत की रात किस हाल में आप निकले थे? बार बार आप फिर फिर कर काबतुल्लाह को देखते थे, मैं रात के अंधेरे में जा रहा हूं, पता नहीं फिर मुझे कब मौका मिलेगा,
पता नहीं मुझे यहां आना नसीब होगा कि नहीं होगा, आंखों से आंसू जारी है, फिर कर काबतुल्लाह देख रहे हैं। उस मौके पर अल्लाह ने फरमाया, ए मोहम्मद तशरीफ ले जाए, मक्का छोड़ रहे हैं, गम होगा, मगर याद रखिए, इन्नल्लज़ी फ़रज़ अलैकल क़ुरआन लराद्दुका इला मा, आएंगे आप, मत डरिए, इत्मीनान से जाइए, अल्लाह आपको दोबारा वापस मक्के में फातिहाना अंदाज में लाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, मदीना पहुंचकर पहले दिन से यही ख्वाब सजाए रखा आपने कि कब फिर मदीना मक्का मिलेगा, कब फिर मक्का जाना नसीब होगा। एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, छह साल, सात साल गुजर गए। सन 8 हिजरी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का फतह फरमाया था। जिस इंसान ने, जिस शख्सियत ने 8 साल तक जिस फतह का, जिस कामयाबी का और मक्के में फातिहाना अंदाज में दाखिल होने का जो ख्वाब सजाया था, आप आज उसको पूरा होते हुए देखकर कितनी बड़ी कामयाबी थी ये, कितना खुश होना चाहिए था, कैसे सर ऊंचा होना चाहिए था, कैसे गर्दन अकड़ी होनी चाहिए थी, दुनिया के सामने अपनी आजिजी, अपनी इंकिसारी और अल्लाह के सामने बंदगी का आला इजहार करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में सीरत में लिखा है, मक्के में जब दाखिल हो रहे थे, फातिहाना अंदाज में दाखिल हो रहे थे, उस हाल में जबकि पूरे दुश्मन सरनिगू थे, दुश्मन आपकी कैद में थे, जिन्होंने मक्के में सताया, तकलीफें दी, आपका घर उजाड़ा, हर किस्म की तकलीफ दी, सब आपके सामने थे, सब बेबस थे, सब आपके फैसले के इंतजार में थे। उस मौके पर सीरत की किताबों में लिखा, आप जब सवारी पर सवार होकर दाखिल हो रहे थे तो आप अलैहिस्सलाम का सरे अक्तस झुका हुआ था। हदीस में आता है, इतना झुका हुआ था कि आपकी दाढ़ी मुबारक, रीशे मुबारक के बाल आपकी सवारी को छू रहे थे, इस कदर झुके हुए। उसामा बिन ज़ैद, छोटे सहाबी, कम उम्र सहाबी, इस खुशी को ताब ना ला सके, इतनी खुशी हो रही थी, फरते मसरत से उसी सवारी पर बैठकर उछलने लगे, खुशी का इजहार करने के लिए सिर्फ उछल रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलैक या वलद, क्या कहते हैं, किब्र, गुरूर, तकब्बुर, जिसे मैं बना जिसे कहते हैं, मैं खत्म नहीं, अल्यौम मरहमा, आज अफ्व दरगुजर का दिन, आज आजिजी और इंकिसारी के इशार करने का दिन। उसी मौके पर आपने अपनी आम माफी का ऐलान फरमाया था, आजिजी और इंकिसारी इंसान को बुलंद करती, उसके मकाम को बुलंद करती। आप देखिए, आपके वही अखलाक थे, वही किरदार थे, जिसकी वजह से जो बड़े बड़े दुश्मन थे फतेह मक्का के मौके पर मुसलमान हुए। आप चाहते तो आप सबसे बदला ले सकते थे, हक था आपका, नहीं, आपने सबके साथ आजिजी और इंकिसारी का मुआमला किया, जिसकी वजह से कामयाबियां मिली। आजिजी और इंकिसारी अल्लाह को पसंद है, आजिजी और इंकिसारी से अल्लाह राजी होते हैं, अल्लाह जन्नत नसीब करते हैं, रिफातें मिलती हैं, बुलंदियां मिलती हैं। जो आदमी आजिजी करता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तवाज़ा लिल्लाह रफ़अहुल्लाह, जो आदमी तवाज़ो इख्तियार करेगा अल्लाह उसे बुलंद मकाम अता फरमाएंगे। किबरियाई, बड़ाई,
ये तो हक अल्लाह का है, वलहुल किबरिया फी समावाती वला फलिल्लाहिल हम्दु रब्बिस समावात व रब्बिल अर्ज रब्बिल आलमीन वलहुल किबरिया फी समावाती वला व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। हक उसी का है किबरियाई, हम बड़ाई नहीं कर सकते, हम गुरूर ना करें, तकब्बुर ना करें। जिन्होंने तकब्बुर किया, पहली मिसाल इबलीस की हमारे सामने है, अच्छी खासी जिंदगी गुजार रहा था, अना खैरुम मिन कहा, जन्नत से निकाल दिया गया, फिरौन को अल्लाह ने सब कुछ दिया, अना रब्बुकुमुल आला कहा, मैं बड़ा, अल्लाह ने उसके साथ जो हश्र किया हम जानते। कारून ने कहा मेरा है ये सब कुछ, मेरा है, उसका जो हश्र हुआ हम सब जानते हैं। इसलिए दुनिया में हमें जैसी जिंदगी मिली है उसमें हम आजिज़ी और इंकिसारी का इजहार करें, बंदों के साथ अच्छा मुआमला करें, बंदों के साथ हुस्ने सलूक करें, अपने ओहदों और अपने इख्तियार के बावजूद, अपने इख्तियारात के बावजूद इस्लाम की जो तालीमात हैं उन तालीमात को अपनाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह हमें इज्जत नसीब फरमाएंगे, सरबुलंदी अता फरमाएंगे। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक न